दिवाली पर दिल्ली में प्रदूषण ने 2 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। प्रदूषण के मामले में आरके पुरम में हवा सबसे ज्यादा जहरीली रही। दिवाली पर दिल्ली में प्रदूषण का स्तर खतरनाक स्तर को पार कर गया। प्रदूषण के स्तर का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसकी मात्रा ने पिछले 2 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बीती रात यानी दिवाली की रात करीब 10 बजे दिल्ली के आरके पुरम इलाके में प्रदूषण चरम पर था। वहां हवा में PM 2.5 की मात्रा 999 दर्ज की गई, जो कि खतरनाक स्तर से भी बहुत ज्यादा है। आप मान के चलिए आप, और मुझे पता नहीं चलता क्योंकि ये स्मेल का जहर है कि हम उससे मरते आज नहीं मरेंगे, मगर धीरे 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 हमारे जो शरीर हैं वो खोखले होते जा रहे हैं। और आज जो लंग कैंसर है बढ़ेगा, रेस्पिरेटरी डिजीज़ेस लोगों को हो रही हैं, हार्ट डिजीज़ेस बढ़ती जा रही हैं। ये शहर और हमारे जो पूरे देश के जो शहर हैं, हम उनको बिल्कुल ही जहरीला बनाते जा रहे हैं और हमें इसको रोकना पड़ेगा। बीते 36 घंटों के दौरान दिल्ली की हवा में PM 10 की संख्या आप हर सांस के साथ आपके शरीर के अंदर जा रही है। इससे ये आपके फेफड़ों को, जैसे मैं बार बार कह रही हूँ, आपके शरीर को खोखला करेगी। ये अच्छी बात नहीं है। और आप किसी भी डॉक्टर से पूछ लीजिए, वो आज आपको बताएंगे कि इससे किस तरह से इस शहर के अंदर बीमारी फैल रही है। प्रदूषण की वजह से सुबह सुबह कई इलाकों में भारी धुआं और कोहरा दिखा। हालात ये थे कि कई इलाकों में विजिबिलिटी 200 मीटर से भी कम थी। प्रदूषण का आलम यह है कि देश की 10 सबसे प्रदूषित जगहों में से 8 दिल्ली NCR की हैं। टोटल न्यूज के लिए दिल्ली से बैद्यनाथ झा की रिपोर्ट। दिवाली के बाद प्रदूषण का स्तर काफी बढ़ा हुआ है, लेकिन ये हमारी सेहत के लिए किस हद तक खतरनाक है, जानने की कोशिश की हमारे संवाददाता बैद्यनाथ झा ने। बाद दिल्ली में पॉल्यूशन लेवल काफ़ी बढ़ गया है। अनुमिता जी मेरे साथ हैं। मैम, 2.5 या PM 10 की बात करें, सबसे ज़्यादा खतरनाक माना जाता है, काफ़ी हाई लेवल पर है। क्या सजेशन देना चाहेंगे? देखिए, कल रात को जब हम आंकड़े देख रहे थे जो लगातार दिल्ली पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी के मॉनिटर से निकल रहे हैं, इससे साफ था कि लेवल्स बहुत ऊंचाई तक जा रही थी। और अगर आप 24 आवर एवरेज को लेते हैं जो कंपैरिजन के लिए लिए जाते हैं, तो कल जो मात्रा थी वो 6 से 7 गुना ज़्यादा मानक से था। पर जो मैक्सिमम पीक लेवल्स जो बन रहे थे शाम को, रात को, वो तो बहुत ही ऊंचाई तक पहुंच गई थी। तो इससे अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो इसकी जो असर जन सेहत पर होता है वो बहुत ही गंभीर है। और उसके साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना होगा, जो आंकड़े हमें दिखा रहे हैं, कि एक तरफ पूरी शहर पूरा छाया हुआ था प्रदूषण, पर कुछ जो अगर आप इलाके के हिसाब से देखें, जो रेजिडेंशियल एरियाज़ हैं जैसे पंजाबी बाग है, आरके पुरम है, यहाँ पे प्रदूषण की मात्रा बहुत ज़्यादा थी और यहीं पे लोग बसते हैं, इनके एक्सपोजर लेवल्स बहुत ज़्यादा हैं। तो इससे जो हेल्थ इम्प्लिकेशंस है वो बहुत ही गंभीर है। PM 10 और 2.5 जो है किस हद तक खतरनाक है, मतलब एक इंसान के लिए, जो कल का लेवल? देखिए, जब दिवाली प्रदूषण की बात होती है तो ये जो पार्टिकुलेट मैटर जो 10 और 2.5 माइक्रोन के जो हम बोलते हैं, ये है कि जो पार्टिकल्स हैं ये बहुत छोटे छोटे कण होते हैं और ये आसानी से हमारे नसों के बहुत फेफड़े में बहुत अंदर तक पहुंच जाते हैं, हमारे ब्लड स्ट्रीम से ये घुल जाते हैं और इसीलिए ये इतने ख़तरनाक हैं। और ये जो पार्टिकल्स हैं ये बहुत टॉक्सिक हैं। तो अब जब ये टॉक्सिक पार्टिकल्स क्रैकर्स से निकलते हैं, इनके साथ जुड़ा होता है बहुत सारे केमिकल सब्सटेंसेस जो इनके ज़रिए हमारे अंदर तक पहुंच जाती हैं। पर सिर्फ पार्टिकल्स ही नहीं, उनके साथ साथ बहुत जहरीले गैसेस भी निकलते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फ़र डाइऑक्साइड, और ये सब मिलके एक कॉकटेल और टॉक्सिक कॉकटेल बन जाता है शहर में। और एक बहुत बड़ी बात है कि लोग समझते हैं कि शायद जो शोर मचाने वाले पटाखे होते हैं शायद वो ज़्यादा ख़तरनाक है, तो अगर हम फुलझड़ी जला देते हैं, स्पार्कलर्स हैं, ग्लिटर्स हैं, वो शायद उतना ख़तरनाक नहीं है। पर ये बहुत ही गलत सोच है, क्योंकि जो हम ग्लिटर और स्पार्कलिंग और कलर के लिए जो हेवी मेटल्स और केमिकल्स के इस्तेमाल करते हैं, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग कार्सिनोजेंस हैं। और अगर ये हमारे वातावरण में एक बार आ जाता है, हमारे शरीर में ये प्रवेश कर जाते हैं, तो ये वहाँ पर एक्यूमुलेट करके इससे जो लॉन्ग टर्म में जो डेंजर्स हैं, वो जैसे लंग कैंसर जैसी बीमारियाँ होती हैं। तो ये समझ लोगों में बढ़ाना है। हर साल इस तरह की चीज़ें होती हैं। दीपावली के बाद
अमूमन बढ़ जाता है। इस बार कई सारे कैंपेन भी चलाए गए थे, क्या हुआ, मतलब सब चीज़ वैसी की वैसी रह गई? देखिए यही एक सोच का विषय है, क्योंकि इस बार अब हमारे पास टेक्नोलॉजी भी मौजूद है जहाँ पे हम फोरकास्टिंग कर सकते हैं। और इस बार फोरकास्ट था, जैसे इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने कहा कि अक्टूबर 29 से हवा की गति धीमी हो जाएगी। सफ़र ने कहा प्रदूषण की मात्रा बढ़ेगी, सीवियर तक पहुँचेगी अगर ऐसा ही माहौल रहा। ये जानने के बावजूद भी हम कोई प्रिवेंटिव एक्शन नहीं ले पाए, और यही जो बात है वो सोचने वाली बात है। और ये अगर हम नहीं कर पाते, अब जैसे सरकार के तरफ से अगर लगातार चेतावनी दी जाए, लगातार लोगों को बताया जाए कि प्रदूषण की मात्रा कैसे बढ़ रहा है और उसके साथ साथ क्या हो सकता है, हेल्थ एडवाइजरी देते, तो शायद लोगों पर कुछ असर होता। अब कैंपेन्स तो हो रही हैं दिल्ली में, हम ऐसे भी जानते हैं काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो पटाखों को छोड़ रहे हैं, पर जिस पैमाने में ये समस्या है उतना जो हो रहा है वो काफ़ी नहीं है। यानी कि सिर्फ कैंपेन से बात नहीं बनने वाली है, इस पर काम करना होगा सरकार को और हम सबको मिलकर, तभी शायद इससे हमें राहत मिलेगी। कैमरामैन मनमोहन के साथ बैद्यनाथ झा, टोटल न्यूज़ दिल्ली। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, जल्द लौटते हैं।